दोस्तों, सुपरस्टार सिंगर के मनी ने अपने बड़े भाई का इंडियन आइडल सीजन 13 में दिया साथ। हाँ दोस्तों, सुपरस्टार सिंगर के मनी ने अपने सगे भाई का इंडियन आइडल सीजन 13 में दिया साथ और इंडियन आइडल सीजन 13 के जजेस देखकर हुए हैरान। अगर आप भी इंडियन आइडल सीजन 13 देखते हैं या मनी को पसंद करते हैं तो डेफिनेटली आपको ये खबर जान लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए दोस्तों, आपको बताएंगे पूरी खबर विस्तार के साथ। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पास में बेल आइकन होगी उसे ऑन कर दें जिससे कि आपको मनी से रिलेटेड और इंडियन आइडल सीजन 13 से रिलेटेड सारी न्यूज और अपडेट सबसे पहले मिलते रहें। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि इंडियन आइडल शुरू हो चुका है, जिसमें बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेस्टेंट आए हैं जिनकी सिंगिंग लाजवाब है और लोग पसंद भी कर रहे हैं। इंडियन आइडल सीजन 13 में कुछ कंटेस्टेंट तो ऐसे हैं जिनकी सिंगिंग लाजवाब है, इंडियन आइडल सीजन 13 के जजेस भी उनकी सिंगिंग सुनकर हैरान हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों अभी अभी एक बड़ी खबर आई है कि इंडियन आइडल सीजन 13 में मनी के भाई आ चुके हैं। हाँ दोस्तों, मनी ने अपने सगे भाई का इंडियन आइडल सीजन 13 में साथ दिया है। आपको दोस्तों एक नाम तो बहुत ज़्यादा रिपीट होता होगा, जिसका नाम दोस्तों आपने पढ़ा होगा और देखा होगा, जिनका नाम चिराग है। हाँ दोस्तों, इंडियन आइडल सीजन 13 में आज के टाइम में चिराग बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं और ऐसे में दोस्तों माना जा रहा है कि चिराग को मनी सपोर्ट कर रहे हैं। मनी अपने बड़ा भाई समझते हैं चिराग को, क्योंकि उनकी सिंगिंग लाजवाब है और नटखट सिंगिंग में उनके बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। लोग उनकी सिंगिंग देखकर जितने मुस्कुराते हैं उतने ही इमोशनल होते हैं। उनकी सिंगिंग में हर दर्द है, जो कि मनी को उनकी सिंगिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। इसीलिए मनी अपना सगा भाई और बड़ा भाई समझते हैं चिराग को और इंडियन आइडल सीजन 13 के जजेस यही देखकर हैरान हैं कि सुपरस्टार सिंगर के फर्स्ट रनर अप चिराग को दोस्तों सपोर्ट कर रहे हैं, वो कि मनी। वैसे दोस्तों आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं इंडियन आइडल सीजन 13 में, हमें अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताना। और मनी से कोई जुड़ी खबरें जानना चाहते हैं, इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे कि आपको सबसे पहले मिलते रहें।